अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू बहुत ही अजीब और गरीब कारगुजारी मौलाना फ़हीम साहब की सारी दुनिया के लिए खूबसूरत पैगाम ज़रूर ये बयान देखें जज़ाकअल्लाह ए दुनिया जहां के इंसानों ए बादशाहो वजीरो ए सेहतमंदो बीमारो اے فقیرو اور مالدارو اے کارخانے والو اور زمینوں والو اے فوج اور ہتھیار والو اے پولیس اور انتظامیہ والو بڑے اونچے عہدے پہ چلنے والو پہاڑوں پہ رہنے والو خشکی اور تری میں بسیرا بسانے والو اللہ کو الہ مان لو तमाम अम्बिया आलिम सलाम्दिमत की मेहनत का पहला बोल कि अपने दिल से अपने दिल के दिल के उस निजात को साफ करो सारे इलाहों को अपने दिल से निकालो जिन जिन नक्शे पे होने का यकीन है ये सब तुमने इला बना रखे हैं कोई बाप से होना समझ रहा कोई भाई से कोई खाविन से होना समझ रहा कोई बीवी से कोई माल से होना समझ रहा कोई तिजारत से कोई फौज से होना समझ रहा कोई पुलिस से कोई वजारत से होना समझ रहा कोई सदारत से कोई मुल्क और माल से होना समझ रहा कोई चीजों और नक्शों से ये सारे दिल के इलाकों तो साफ करो खुरच खुरच के साफ करना है, इसकी सफाई जरूरी है फिर फिर दिल में अल्लाह पाक अल्लाह आएंगे इल्ला पहले ला इला है सारे नक्शों का यकीन निकालना तिजारत के साथ तबलीग भी चल रही है यकीन तिजारत का और साथ तबलीग इससे काम नहीं बनेगा यकीन जरात का और साथ तबलीग इससे काम नहीं चलेगा यकीन मुल्क और माल का और साथ दावत इससे काम नहीं बनेगा सारे यकीनों को दिल से निकालकर एक अल्लाह की रात के साथ जुड़ना है काम बनाने वाले बिगाड़ने वाले सिर्फ और सिर्फ अकेले तदे तनहा ये सारे हम भी आलिम सलवाद तस्लीमात की मेहनत की बुनियाद दिलों के यकीन को दुरुस्त करना दिलों के यकीन की सफाई गलत यकीन की सफाई होगी फिर दिल में सही यकीन आएगा वसल्लम फरमाया है मिल्लत इब्राहिमी हम मिल्लत इब्राहिमी के हैं मिल्लत इब्राहिमी की पहली बुनियाद क्या थी इब्राहिम ने कि सबसे निगाह मोड़ के एक अल्लाह से जुड़ना है अल्लाह के ताल्लुक को हासिल करना अल्लाह की मोहब्बत के हलावत को महसूस करना अल्लाह के कुर्फ के दर्जात में तरक्की पाने की तमन्ना रखना कि अल्लाह के कुर्फ अल्ला के, के दर्जात लापतना ही है मुझे उन कुर्ब के दर्जात में आगे से आगे बढ़ना है ये तब मुमकिन है ये जब ही मुमकिन है जब हम अपने दिल से अल्लाह के गैर को निकालेंगे और अल्लाह को दिल में बसाएंगे और फिर अल्लाह दिल में बस ही नहीं सकते जब तक के रसुल्लाह अलैहि वसल्लम को साथ नहीं लेंगे। दरबारे इलाही तक पहुंचने के लिए दरबारे मोहम्मदी से गुजरना पड़ेगा रसूल्लाह अलैहि वसल्लम की जिंदगी को इख्तियार किए बगैर अल्लाह तक पहुंच ही नहीं सकते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत में नबूत के सदके में इस उम्मत के एक एक फर्द के जिम्मे था हर बूढ़े जवान हर औरत और मर्द हर पढ़े लिखे अनपढ़ हर हाकिम और महकूम हर फकीर और अमीर के जिम्मे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी अल्लाह ने कहलवा दिया कुल हादिही सबीली अदउ इल्लाह अला बसीरतिन अना व मनि तबानी आप फरमा दें यही है मेरा रास्ता मेरा रास्ता ये है मेरा रास्ता कि मैं अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूं और पूरे यकीन के साथ बुला रहा हूं कि मैं कामयाबी की तरफ बुला रहा नाकामी की तरफ नहीं बुला रहा मैं हक की तरफ बुला रहा किसी बातिल की तरफ नहीं बुला रहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत का काम उम्मत के सफर्द करके गए हैं हम अपने छोटे छोटे मशागिल में अपने कीमती औकात और सलाहियतों को लगाते रहे कोई अपनी तिजारत में कोई अपनी जरात में कोई अपनी मुलाजमत में कोई अपनी हुकूमत में कोई अपनी सल्तनत में कोई अपनी जमीन में हमने अपनी सारी सलाहियत सारी कवत सारे इल्म सबको वहाँ सर्व कर दिया ये हमने जुल्म में अजीम किया मेरे भाइयों और ना मैंने पहले ये सब बयान सुना और ना ही देखा था तो आप दोस्तों से इतमास है कि इस बयान को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इसमें बहुत ही बड़ा इलम है हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए जजाक ला